भाई अगर तुम ये एक चीज इग्नोर कर रहे हो तो तुम्हारी वीडियो कभी वायरल नहीं होगी। हाँ भाई, अगर तुम अपनी वीडियो में साउंड इफेक्ट्स यूज नहीं करते ना तो ऑडियंस 2 सेकंड में स्वाइप कर देगी। और अगर तुम्हें फ्री में जबरदस्त साउंड इफेक्ट्स चाहिए तो सिंपली गूगल पर जाओ और माई इंस्टेंट सर्च करो। वहां तुम्हें बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे जो तुम्हारी एडिटिंग को नेक्स्ट लेवल बना देंगे, जैसे कि और ऐसे ही एडिटिंग टिप्स के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलना।